हेलो फ्रेंड्स, आज आमर हूँ ये शुखिला गरम गरम भात, ये रहा तुरड़ा आलू भजा, ये माछ तरकारी, ये माछ भजा। क्या माछ तरकारी पसंद, क्या माछ भजा पसंद मैं निश्चय कमेंट करी कहे। जदि वीडियो भल लगी प्लीज लाइक शेयर कमेंट करदे। जो मैंने एपर्यंत बेले चैनल को सब्सक्राइब करना प्लीज सब्सक्राइब कर दिंतु। सब्सक्राइब करने द्वारा एमती सब नुआ नुआ वीडियो नोटिफिकेशन आपको जापर, आप प्रथम देखिपारे। थैंक यू।